हाँ बाल तो इतना बढ़िया मौसम सा होने लग रहा था, बादल सा। क्या कह रही थी? अगर किसी को खांसी हो जाओ कहाँ तक ठीक हो। शायद खल्ली से हाथ क्या शायद और ही नलर बस वो क्या नाम उसका, क्या बोल रहे थे? बुरी मिर्च बुरी मिर्च। उन्हें पीस कर मिक्स करके चाट लो है, ठीक हो जाएगी। हाँ और होगी। मैं भी तो कह रहा था संदीप को शहद में पानी पानी में शहद की बूंद लो और उसे पियो तो ठीक हो जाएगी खांसी। पानी में शहद की बूंद? नवाई पानी में कह रहे हो? पता ही नहीं, पूछूंगी से फोन करके। थोड़ा सा गर्म पानी में। और मिनस के थोड़ा और पूछूंगी फोन पर। मैं कहा भाई किस तरह बता रहा था। पूछ लिया, परेशान क्यों हो रही? परेशान तो होना पड़ा है ना, खांसते पेट दुख जा। पेट के दुख को बात तेरी सही है। तू कब तक की आई इस तरह? तो बारिश बेस का तो परिवार है। बारिश करूंगा। देखो अच्छा कितना बड़ा मौसम हो रहा था, अरे जो धूप आ गया ना, ऐसा लग रहा है पूरा दिन किक्कर कटेगा गर्मी में। जिस तरह हम कट्टेंगे इस तरह कटेगा। तुम तो अच्छा सा कटो वहां से काम का। ये बात है, वहां जाकर गर्मी नहीं महसूस होती काम पर, यहाँ तो बीच नहीं लाओ जाओ। यहाँ तो पूरा दिन पता नहीं बहुत बुरा जावे। पसीना किस तरह आ रहा है भगवान। हाँ रात देख ली 10 बजे 9 बजे भी इतना टाइम थोड़ा हो गया। मैं वही तो कह रही 10 का टाइम भी नहीं हुआ और गर्मी कितनी आ रही, पसीना पसीना आ रहा। सिलाई करने तो आज बैठ कर सूट सीना। हाँ मेरे को इतनी गर्मी में सिलाई। हाँ तुम मशीन ले गई हमसे, बताया था मैं, बोले क्या बता रही थी? परेगा तो सही नहीं पापा सारा को छोड़ा करने वाले के उनसे ढीले पिल्ले से गए थे सीने को। सीढ़ी और क्या बस क्या सीढ़ी और ढीले से सूट से गए थे सीने को। सीन लिया और नीला सा सारे सीन लिए, 2-3 तरीके देखते हैं। एक तो नीला सा सीन लिया था, एक ऊपर का फिरोजी सा तो पैर का उसके चाकू तो बेकार से हो गए थे, ऐसे रह रहे बस पल्ले दाग में इसके। मुझसे खुल्ला मन बहुत ढिल्ला सा होगा ये फिरोक सा, पता नहीं कितना खुला होगा। कौन सा? जो नहीं है वो ना वो आगे बैठ जाएगा आगे और उसमें दिक्कत नहीं है। दो कुर्ती में बस ले इतना इतनी बरीक है वो कुर्ती में से लूज सा। कौन सी? खुली कौन सी, यहाँ से प्रेरणा के लाओ उधर तुम्हें लायक दे सकते क्या? और टाइम बोला बहुत उनके बड़ा बिजनेस चल ले। ओहो तेरे चल रहे थे बोलते बिजनेस तेरे तो मेरे चलाने में भी वो तो नहीं वो कर रहा। वो तो क्या कर रहा तेरे को करेगी तेरे मुंह पहला की तेरी मुंह पहला कपड़ा खराब कर धरता। हां जाइयो। अरे भगवान तेरे मेरे नहीं आने की मैं ये क्या है लगा दे रखी थी तो भी लगा ओ तो दे हम तो लगा देखो बस बेर ओनली खराब मेरी इस तरह नीचे वाली बात करी ना इसलिए हो रही है। नीचे वाली बात करा करना, कुछ नहीं तबीयत खराब। अरे बताओ क्या करूँ इसका? ठंडा पानी दूं क्या? फ्रिज में दूं पानी? फ्रिज का पड़ेगा नॉर्मल तो कुछ नहीं होने वाला है। मेरे को दिमाग घूम रहा है बिल्कुल। दिमाग घूम रहा चाहे ना घूम रहा, सिर में भी ना सिर में भी रो रहा बहुत बुरा हलचल सी हो रही है, उधर अच्छा महसूस दे रहा। अब पेट में ना पता नहीं क्या गड़ी सी हो रही, पता हलचल सी। दवाई ले रखी ना खाली पेट तो हो रहा है सब कुछ। तो कुछ खाया भी नहीं है तो खाना खाया लो ना लाभ तो खाना खुना में तो और क्या जवान तो खाने को दही
रख दी होगी फिर वहीं सी। मैंने तो रख देखी नहीं रखी, ऊपर रखी हो देगा। कहाँ पानी ठंडा फरीज में मरीज में बस मरीज में क्या होगा रे तुम्हारा खा लिया। लो भी खाओ खाना, तुम खाओ खाना। जी खाना। अब बताओ क्या करें। वही करना है जो खुदा को मंजूर होगा। तो खुदा को तो पेट खराब मंजूर है। पेट खराब कर दे मेरा सभी से। दवाई है आराम नहीं करना, ठीक नहीं। कॉल करती बिल्कुल बहुत बुरी तरह। अगर आपको भी दिक्कत परेशानी हो तो कमेंट में जरूर। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? ठंडा ठंडा खीरा खाओ, इस तो परेशानी नहीं होगी। परेशानी बहुत बुरी तरह हो रही। हालत खराब होनी कभी। जंगुलाला हम तो खा भी नहीं सकते ठंडी ठंडी दही में। हमारा बना दे जंगुलाला। हम खांसी में परेशान है। हाँ खाऊंगे। खाओ खाना। हाँ भाई खाइए, आप भी खाना। मतलब लिपस्टिक लगी अलग ही लेवल का बंदा था। मुझे आपने कष्ट खाओ माँ कसम। वो तो क्या करोगे ससुर हो है मेरा पंखा कहाँ? पंखा लाडले बिना लाइट के तो वो हिलने का नहीं। आइए बिना लाइट के पंखा हिलागा भी, डोलागा भी, चलागा भी। हवा गरी मुंह मेरी। मैं सोच रही थी मैं पोछा मारा का मौका पंखा चलागा तो मुझे सो जाएगा। मजा आएगा। लौकी की सब्जी क्यों नहीं खाते? अच्छी नहीं लगती क्यों? ऑर्गेनिक चीज है हरी सब्जी। क्या कर दिया? गिरे हुए कड़वे आ रहे भाई। वो तो कड़वा खानी चाहिए, कड़वी चीज। कर क्या रहा है यहाँ पे? मुंह धरना डालियो खाइए सस। मैं तो खाने जाते खाने। कहा मेरे को तो खाई नहीं जाती खानी, इनकी कड़वी खाई नहीं जाती। नहीं खाना चाहिए। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तू भी नहीं। कड़वी चीज खानी चाहिए। आगे तो आप बताओ। मैं तो खाने जा रही। थोड़ा बहुत तो खाना चाहिए। मीठा मीठा लग रहे हो। हमने तो वो गुजर कर दिया मतलब इसका। फिर भी कड़वा क्यों लगाया? तो कड़वा लगे नहीं। दो चीजें खा लो साथ में। हमने एक बेकार क्या हुआ? मैंगो क्या हुआ हो रही है? तो टक्का चल गया होगा मैंगो का। टक्का चलेगा वाले महीने में। चल ले टक्के खा रहे हैं। सागर का फोन आया था। खैर नहीं है टक्के हुए। अजीब ही तुड़ाई कर रही है ना, कड़ी नहीं दे वो तुड़ाई में पक्के। कोई है चिंता चिड़ा। क्या देहरादून में तुड़ाई कर रहे हैं आम की। आपने तो हम खाई साहब बताइयो। हमने खा लिया भाई। इसी दिन तो खा लिया। अब तक के सीजन में अब तक जो आम आएंगे तो सारे में मतलब केमिकल द्वारा होंगे पक्के भी। और फिर ये जैसे कि गर्मी पड़ रही है इसमें टपका पकड़ना अब जैसे शुरू हो जाएगा। ये ठीक रहेगा, इसमें कोई कार्बेट नहीं लगा हुआ होने का। एक्सपर्ट से सीखो। एक्सपर्ट से नहीं, उसमें कार्बेट नहीं है, उसको ही पकड़ने पेड़ से। अधिक जानकारी के लिए नुकसान नहीं देने के। ठीक है आप डाउनलोड करें। ठीक है।